अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, ये गाड़ी है GMC। इसमें दिक्कत है स्टार्टिंग की, गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही। आप देख सकते हैं गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही। स्कैनर लगा कर चेक करते हैं इसमें दिक्कत क्या है। इसको स्कैन करेंगे, चेक करते हैं कोड क्या आ रहा है। रीड कोड करेंगे, इसमें देख सकते हैं इसमें कोड काफ़ी सारा आ रहा है। इसको चेक करते हैं क्या दिक्कत है। इसके कॉइल में भी करंट नहीं आ रहा है, इंजेक्टर भी नहीं काम कर रहा है। चलिए देखते हैं क्या दिक्कत है। गाड़ी को करते हैं स्विच ऑफ। चेक करते हैं मसला कहाँ है इसका। इसका हमने कंप्यूटर चेंज कर दिया है। सेम दिक्कत आ रही है, कंप्यूटर चेंज करने पर भी गाड़ी नहीं स्टार्ट हो रही है। इसकी जो दिक्कत है यहाँ चेक करते हैं, इसके कॉइल काम कर रही है कि नहीं कर रही है। इसमें पहले हम पल्स चेक करेंगे, पल्स आ रहा है कि नहीं। फिर इसको बाहर निकाल लेते हैं। पावर स्कैन से इसका चेक करेंगे पल्स आ रहा है कि नहीं आ रहा है। ये ग्राउंड इसका आ रहा है, इसमें ग्राउंड आ रहा है। ये 3 बार सिग्नल की है, ये प्लस आ रहा है। एक ये देख सकते हैं, एक ये 7 वोल्ट बता रहा है। एक ग्राउंड चेक करते हैं, ये 6 वोल्ट बता रहा है। पीछे देखते हैं इसकी कौन सी वायर है, चेक करते हैं पीछे। देख सकते हैं ये ब्लैक वायर है इसकी, इसमें 6 वोल्ट आ रहा है। इसमें एक ग्राउंड अलग से लगा करके देखते हैं। इसमें ग्राउंड अलग से लगा करके देखते हैं गाड़ी स्टार्ट होती है कि नहीं होती। इसमें हमने एक तार जोड़ दिया है, बॉडी अर्थ ग्राउंड लगा दिया है। चेक करते हैं कि गाड़ी स्टार्ट होती है कि नहीं। गाड़ी करते हैं स्टार्ट। गाड़ी नहीं स्टार्ट हो रही, सेम दिक्कत है। सेल्फ मार रहे हैं, गाड़ी स्टार्ट हो गई। गाड़ी स्टार्ट हो गई है। इसमें मसला था ग्राउंड का, आप देख सकते हैं इसमें फ़ोटो हमने लगाया हुआ है। ग्राउंड का मसला था, यहाँ से दिक्कत थी। वीडियो